तो गाइस, आज मैं आपको सुनाऊंगा एक ट्रू स्टोरी जो कि बहुत ही डरावनी होती है। एक दिन एक बच्चा ऐसे हो रहा था, उससे कोई आवाज सुनाई थी जो कहती ऐसे की हो गया अभी से वहां से देखा। उसके बाद उसने उसके पास गया, एक स्टेप आगे लिया। ये बात फिर उससे कोई सामने चीज नजर आई, वो आवाजें कर ली थी, ऐसे की आवाजें कर ली थी जो कि आज हमारे ने अपने रूम में गया, कहा गुड नाइट मामा, अब से मैं आपके पास नहीं सोने लगा। जैसी बेड में हाथ रखा, ये बात फिर उसने कुछ ऐसा किया, इससे सारे बंदे चौंक जाएंगे। उसने एक टॉर्च पकड़ी, टॉर्च के सामने क्या ऐसे घुमाई, टॉर्च के सामने कहा ये कोई मेरा मजाक हो रहा है। जैसे ही एक अपनी मामा को देखा, ये बात उसकी मामा गायब हो गई थी। उसने सीधा वो डर गया, उसने कहा कोई मेरी मदद करे, कोई मेरी मदद करे।